রাজধানী আগরতলার বুকে গড়ে ওঠা নাইট ক্লাব জানিয়ে তুমুল বিতর্ক শুরু হয়েছে এবং সেক্ষেত্রে প্রশাসনের এবার কঠোর পদক্ষেপ বাতিল করা হয়েছে হ্যাপিয়েস্ট আওয়ারের বারের লাইসেন্স রাজ্য সরকার সেক্ষেত্রে বাতিল করেছে সঙ্গে মজুদ মদ পাশাপাশি মূল লাইসেন্স ও সিসিটিভি ফুটেজ এক্সাইজ সুপার সুপারের কাছে জমা দিতে হবে খুবই শীঘ্রই লাইসেন্স ছিল ওভাল ইঞ্জিনিয়ারিং প্রাইভেট লিমিটেডের সিএমটি গৌতম দেবতাদের নামে বলে জানা গেছে কি রয়েছে বিচারিত मीडिया मेरी कंप्लेन थी और कई स्टेक होल्डर्स ने भी कंप्लेन की उसके बाद गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शन थे उसमें पूरी इंक्वायरी की गई और इंक्वायरी में पाया गया कि कई लॉज का कई रूल्स का वायलेशन है और वायलेशन के अगेंस्ट में उनको आ, शोकोस भी किया गया और शोकोज का जो रिप्लाई था और कंप्लीट हियरिंग की गई उसमें आ, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन सिविल एडमिनिस्ट्रेशन साथ ही साथ जो उनके संचालक थे सबका इंक्वायरी की गई और इंक्वायरी में भी हमने जो वीडियो फुटेज देखी है और जो अरेंजमेंट हमने रूल्स रेगुलेशंस का पूरा डिटेल एनालिसिस करी उसमें वायलेशन मिला और उस बेसिस पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के ऑफिस से मानी कि मेरी ऑफिस से आज जो भी उनको लाइसेंस किया गया था अप्रैल में उसको तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया गया है अब किसी भी तरह का लिकर सर्व करना उस रेस्टोरेंट में वर्जित है अलाउड नहीं है और बाकी जो प्रोसीजर्स है मानेगी सीजर ऑफ लिकर वो सब हम लोग प्रोसीजर कर रहे हैं और ये हमने उनको ऑलरेडी कम्युनिकेट भी कर दिया है मैं तो उम्मीद करूंगा कि बाकी जो बार या लाइसेंसेज हम लोग इन लोगों को भी इशू करते हैं वो लाइसेंसेज के रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे और सामाजिक परिवेश में इस सुविधा को आम आदमी की मतलब आके से वो लोग मतलब ये जो रात को जो ये जो डांस वगैरह ये सब फंक्शन जो मतलब गाने वगैरह जो भी होता था वो सब बंद हो गए देखिए जो डांस का या गाने का इस जैसे उन्होंने उस दिन डीजे बुलाया था इसका कोई परमिशन हमारे से नहीं लिया था और ना ही किसी भी प्रशासनिक इंस्टीट्यूशन से पुलिस वगैरह से लिया था। उसका भी हमने संज्ञान लिया है और उस बेसिस पे भी उनको शोकस किया था और अगर फ्यूचर में भी जो रेगुलेशंस हैं ऑलरेडी उनको कम्युनिकेटेड हैं वो अगर वो फॉलो नहीं करेंगे तो और भी और भी स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा सके শুনলেন পশ্চিম ত্রিপুরা শাসক বিশাল ডক্টর বিশাল কুমারের বক্তব্য এবং সেক্ষেত্রে কিন্তু বিষয়ে জানা গেছে যে এই বারের মধ্যে কোন রকমের ডিডে কিংবা নাচের অনুমতি কিন্তু প্রশাসনের পক্ষ থেকে দেওয়া হয়নি তারপরও সেখানে তার ব্যবস্থা করা হয়েছে এছাড়া গত কয়েকদিন আগে তাদেরকে সোকোজ নোটিশ পাঠানো হয়েছে এবং এই মুহূর্তে রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে এই বারটির লাইসেন্স বাতিল করে দেওয়া হয়েছে অবশ্যই রাজ্য সরকারের এই পদক্ষেপ আগামী দিনে জনস্বাস্থ্যের সুরক্ষা পাশাপাশি সমাজের যে একটা মাদক রোধে কার্যকরী ভূমিকা পালন করবে বলে আশাবাদী সমাজের সচেতন নাগরিকরা নেমেছি ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বিরোধীর সঙ্গে থাকুন